जय किसान दोस्तों, मैं चौरनेश आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं हमारे इस छोटे से YouTube परिवार में। हाउ टू स्टार्ट ए डेयरी फार्मिंग। दोस्तों, डेयरी फार्मिंग कैसे शुरू करें, इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई थी अभी 10 पॉइंट पर। तो उस वीडियो में मैंने 7 पॉइंट डिस्कस किए थे। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो पहले वो वीडियो देखें, उसके बाद ये वीडियो देखिएगा ताकि ये वीडियो आपको सही से समझ में आ सके। तो दोस्तों, उसमें 7 जो पॉइंट मैंने बताए थे उसमें हमारी कोई भी अभी तक इन्वेस्टमेंट नहीं थी। डेयरी फार्मिंग शुरू करने से पहले क्या क्या फॉलो करना है वो चीज़ बताई थी। अब 8वें पॉइंट के बारे में हम बात करते हैं कि कंस्ट्रक्शन ऑफ डेयरी फार्मिंग, यानी कि जो हमारा डेयरी फार्म है उसका कंस्ट्रक्शन हमें कैसे करना है। तो दोस्तों, कंस्ट्रक्शन करने से पहले आप प्लान बनाइए उसका पेपर पर कि किस तरीके से बनाना है, किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। आपकी जो पशुओं के हिसाब से आपने वो प्लान बनाना है। अक्सर क्या होता है कि हम हमारे अकॉर्डिंग देख लेते हैं कि किस तरीके से फर्श करना है, किस तरीके से खुरली करनी है, वो सारी चीज़ें हम हमारी सहूलियत के अनुसार करते हैं। लेकिन यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपने फार्म डिज़ाइन करना है पशुओं की सहूलियत के अनुसार, यानी कि पशुओं का जो कंफर्ट है उसको ध्यान में रखना है। उसके अनुसार आपने फार्म को डिज़ाइन करना है, क्योंकि जो फार्म है जहाँ पशु रहेंगे वो पशुओं के अनुसार जब सही होगी तो पशु आराम से रहेंगे, तो आपके जो पशु हैं वो आपको सही से प्रोडक्शन देंगे। तो आप डिज़ाइन कीजिए पहले, फिर उसके अनुसार बनाइए। सारी चीज़ें आप अच्छे से कीजिए ताकि बार बार आपको कंस्ट्रक्शन करने की ज़रूरत न पड़े। अगर आपका कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं उसका सवाल का जवाब दूंगा, या वीडियो बनाने की ज़रूरत हुई तो वीडियो बनाएंगे। 9वां पॉइंट है कंस्ट्रक्शन के बाद परचेजिंग ऑफ एनिमल्स। हमने ये डिस्कस पहले भी किया था उन पॉइंट्स में, लेकिन उसमें क्या था कि हमें जानकारी कैसे लेनी है अच्छे पशुओं की, वो बात की थी। लेकिन अब हम कैसे ख़रीदें वो देखना है। तो दोस्तों, आप जहाँ से भी ख़रीदिए वो आपका पर्सनल मैटर है। कहीं से भी ख़रीदिए, अच्छी जगह से ख़रीदिए, विश्वास की जगह से ख़रीदिए। लेकिन आप जब भी पशु ख़रीदें, आपका मान लीजिए 5 पशुओं से शुरू करना है तो आप 2 ख़रीदिए, 10 से करना है तो 5 ख़रीदिए। यानी जितने भी पशुओं से शुरू करना है आप आधे पशु पहले ख़रीदिए और आधे पशु 6 महीने बाद, जिससे कि आपकी जो दूध की कंटिन्यूटी है वो बनी रहेगी। और इसके अलावा जो अब भैंस का अगर शुरू करते हैं तो भैंस कितने दूध वाली लें डेयरी फार्मिंग के लिए, तो 15 लीटर पर डे के आसपास आप लीजिए। 14, 15, 16 लीटर वाली भैंस आप खरीद सकते हैं। HF गाय या जर्सी की बात करें तो 20 से 30 के बीच में जो गाय रहती है वो ले सकते हैं। देसी गाय की बात करें तो देसी गाय का दोस्तों यहाँ ऐसा है कि क्वांटिटी का कोई मैटर नहीं रहता, उसकी क्वालिटी, दूध की क्वालिटी मैटर करती है। अगर आप उस दूध को अच्छे रेट पर बेच सकते हैं तो आप देसी गाय से शुरू कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें रहती हैं एनिमल परचेजिंग में। अब जो लास्ट पॉइंट है हमारा 10वां पॉइंट, मैनेजमेंट। अब दोस्तों, ये जो 9 पॉइंट मैंने आपको बताए हैं, अगर 9 पॉइंट के बाद 10वें पॉइंट पर अगर आप फॉलो नहीं करेंगे तो वो सारा काम जो 9 पॉइंट तक हमने किया है वो करने का कोई फ़ायदा नहीं है। क्योंकि डेयरी फार्मिंग में मैनेजमेंट करना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आपने अच्छे पशु ख़रीद लिए, आपके पास अच्छी लेबर है, आपके पास पैसा है, लेकिन आप उनको मैनेज नहीं कर रहे, पशुओं का ध्यान नहीं रख रहे, अपनी जो लेबर है उसको मेंटेन नहीं कर रहे, तो कोई फ़ायदा नहीं है। क्योंकि ये मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। पशुओं के अगर आपने लेबर रख रखी है फिर भी उन्हें मेंटेन करना ज़रूरी है। पशुओं की बीमारी के बारे में, पशुओं के फीड, पशुओं का जो रूटीन है वो सारी चीज़ें मैनेज करनी बहुत ज़रूरी है। अब इसमें क्या है दोस्तों कि हमारे दिन में 2 बार प्रोडक्शन होती है, सुबह शाम। तो इसमें क्या है कि बहुत एक्टिव रहना पड़ता है, और अगर हम एक टाइम भी अगर किसी भी तरीके से चूक जाते हैं तो हमें काफ़ी नुकसान हो सकता है। तो आप मैनेजमेंट पर ध्यान दीजिए, उसके बाद आप इस व्यापार में, इस बिज़नेस में कभी भी असफल नहीं होंगे। तो ये 10 पॉइंट थे दोस्तों, इन 10 पॉइंटों को आप फॉलो कीजिए। और इसके अलावा अगर आपका कोई सवाल है तो नीचे लिखिए। और इसके बाद मैं आपको बताता हूँ एक सबसे बड़ी बात जो कि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है कि डेयरी फार्मिंग में कितना प्रॉफिट रहता है। तो दोस्तों, मैं आपको यहाँ बताना चाहता हूँ कि अगर आप एक डेयरी फार्म शुरू कर रहे हैं, उसमें लेबर भी अगर रखी हुई है, सारी चीज़ें आप परचेज़ कर रहे हैं, मान लीजिए उसमें आपका जो फीड वगैरह है वो आप परचेज़ कर रहे हैं सब कुछ, तो क्या है कि 65% आपका खर्चा हो जाएगा। जो 35% है वो आपकी बचत रहेगी। मान लीजिए अगर आप 10,000 का दूध डेली बेच रहे हैं तो उसमें जो आपका नेट प्रॉफिट है वो 35% यानी कि 3500 रुपये आपको
बचेंगे। अब इसमें क्या है कि सारा खर्चा आ गया, लाइट का, पानी का, लेबर का, पशुओं का, इसके अलावा जो ड्राई पीरियड में पशुओं का जो खर्चा होगा वो भी सारा मैंने इसमें लगाया हुआ है। तो एवरेज आप 35% इसमें बचा सकते हैं, अच्छी मैनेजमेंट करें। और अगर आपको नॉलेज है, अच्छे तरीके से आप चलाते हैं, तो 35% से ज़्यादा कमा सकते हैं। कम से कम आप 35% इसमें ज़रूर कमाएंगे। तो दोस्तों ये था सारा लेखा जोखा कि आप डेयरी फार्मिंग किस तरीके से शुरू कर सकते हैं, किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, क्या क्या चीज़ें नहीं करनी चाहिए। दोस्तों इसके अलावा अगर कोई आपका और सवाल है तो कमेंट कीजिए, और अगर आपका कोई टॉपिक पर आप वीडियो चाहते हैं तो कमेंट में बता सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। और अगर कोई सुझाव है आपका, इस वीडियो में कोई कमी है, आगे के लिए कोई सुझाव है, तो वो भी आप दे सकते हैं, क्योंकि आपके सुझाव मेरे लिए बहुत मायने रखते हैं। दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक से ही हमें हौसला मिलता है आपके लिए नई नई वीडियोस लाने का। अपने किसान भाइयों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जहां भी रहें स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।